आज छुट्टी का दिन है, देखिए इतना अच्छा मौसम हुआ है। आज वीकेंड है, आज मैं थोड़ा सा लेट उठी हूँ, तो आज मैं थोड़ा सा लेट होती हूँ, तो देखिए मेरा शर्ट भी नाइट सूट भी है। तो आज मैं बारिश में बहुत सारी एक्टिविटीज करने वाली हूँ, बारिश में नहाने वाली हूँ। चले तो दोस्तों हम लोग बाहर चलते हैं। और ये देखिए हमारे ग्रीन इतने अच्छे हो गए, धुल गए, इससे इतने प्यार लग रहे, ग्रीन ग्रीन हो गए। तो दोस्तों चले अब हम लोग बाहर चलते हैं, चले। ये इतना अच्छा व्यू हुआ है, थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही थी, और बातें दोस्तों अभी फिर तो हम लोग अभी मजा करेंगे, क्योंकि हम लोग अभी तो बारिश हो नहीं रही ना, अभी थोड़ा सा मिनट बाद फिर से हो जाएगी। फिर आपको बताऊंगी कितना मजा आ रहा है मुझे। और अभी तो ऐसा अम्ब्रेला का बारिश शुरू हो रही है, अब धीरे धीरे बारिश शुरू हो रही है। तो लेकिन अभी ये देखिए मेरा अम्ब्रेला इतना अच्छा है, ये इतना अच्छा लग रहा है। मैं अगर ये देखिए दोस्तों अभी ना बारिश शुरू हो रही है धीरे धीरे। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा बारिश हो, देखिए ऊपर से थोड़ा से हो रही है, अभी फिलहाल थोड़ी थोड़ी हो रही है। तो दोस्तों अभी हम लोग मिलते हैं, अभी हम लोग इस तरह वैसे हमें हम लोग मजे कर रहे हैं। तो दोस्तों अभी बारिश हो नहीं रही ना सही से, तो इसलिए हमें अभी थोड़ा सा फन नहीं आ रहा। लेकिन अभी बारिश थोड़ी सी वो होने लगी ना, तब और बहुत सारा मजा आएगा। बस जल्दी से बारिश हो, थोड़ी से हो जाए और मजा आएगा। हम लोग चलते हैं बस। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको मजा आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।